HOCM and mitral valve prolapse murmur increase in VAST. VAST stands for Valsalva amyl nitrate standing. इन तीनों कंडीशन में ये बढ़ता है, बाकी सब जगह डिक्रीज होता है। जहां ये डिक्रीज होगा वहां कुछ और इंक्रीज होगा। इंस्पिरेशन में राइट साइडेड हार्ट साउंड इंक्रीज होती है। हैंड ग्रिप के अंदर ये तो डिक्रीज होगा, HOCM और MVP। बाकी मिट्रल रिगर्जिटेशन, एओर्टिक रिगर्जिटेशन, VSD इंक्रीज होएगा। वालसेल्वा और स्टैंडिंग में क्या होगा, HOCM MVP इंक्रीज होएगा, बाकी सब डिक्रीज होएगी साउंड। रैपिड स्क्वेटिंग में ये तो डिक्रीज होएगा HOCM MVP, बाकी सब इंक्रीज होएगा। तो स्क्वेटिंग S4 एओर्टिक स्टेनोसिस में इंक्रीज होएगा, MR में होएगा, VSD में होएगा।